Welcome to Nith English 101. We are continuing with the series of literary criticism and theory. For previous videos, you can check out my channel. And in this video, we're going to discuss feminism from the perspective of Net. And इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फेमिनिज्म से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे. सो देयर आर फोर वेव्स ऑफ फेमिनिज्म. ओके, बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो आई लाइक यू टू ग्रैब योर पेन एंड नोटबुक्स ताकि आप इन चीज़ों को नोट डाउन कर लें, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है. एंड दिस वीडियो विल बी इन टू पार्ट्स, सो लेट्स बिगिन. सो फेमिनिज्म एज अ टर्म वॉज कॉइंड बाय चार्ल्स फॉरियर. Feminism, the term was coined by Charles Fourier, F-O-U-R-I-E-R. The first and second wave of feminism was coined by Martha Lear. Third wave feminism was coined by Rebecca Walker. Okay, now let's move on. So, feminism, अगर हम बात कर रहे हैं तो इसमें हमें कुछ important चीज़ें और देखनी पड़ेंगी. So, फिर एज यू ऑल नो द प्लेटो का जो रिपब्लिक था, प्लेटो हैड रिटन द बुक रिपब्लिक. इन दैट बुक देयर वाज दिस चैप्टर 5. ओके, चैप्टर 5 ऑफ प्लेटोज रिपब्लिक टॉक्स अबाउट एन एग्जांपल ऑफ अ डॉग. यहाँ पे डॉग का जो कंपैरिजन है वो एक फीमेल डॉग के साथ किया गया है, तो ये मैं आपको बता देता हूँ. सो द एग्जाम्पल ऑफ डॉग एज कंपैरिजन एज इन द केस ऑफ फीमेल डॉग दैट अकंपनीज द मेल डॉग टू हंटिंग और गार्डिंग द फ्लॉक. Women should not be excluded from the category of guardian. The only difference between man guard and woman guard is that later is weaker and she should be given lighter task. Gender has no relevance among men women and their skills. So basically, although Plato ये तो कह रहा है कि दोनों की skills में कोई difference नहीं है, लेकिन उसको Plato का मानना ये ज़रूर था that women are weaker, इसलिए उनको थोड़े हल्के काम देने चाहिए in comparison to male. So, moving on. First wave feminism. First wave feminism started with aapka Mary Wollstonecraft se. Mary Wollstonecraft is also known as the mother of feminism. She has written Vindication of the Rights of Women in 1792. Other work by Mary Wollstonecraft is Education for Daughters, which came out in 1789. Third is Maria, Wrongs of Women, a novel. So, मेरी वॉलस्टोनक्राफ्ट ने एक नॉवल लिखी थी, इट वॉज कॉल्ड मारिया. उसका सब टाइटल था रॉन्ग्स ऑफ वेमेन. ओके, इसमें एक हाई क्लास वुमेन होती है, ऑब्वियसली इट्स द एपोनिमस मारिया, हु गेट्स पनिश्ड. शी फॉल्स इन लव एंड जो मारिया है शी चूजेस प्रोस्टिट्यूशन एंड गेट्स एक्सप्लॉयटेड बाय अदर वेमेन. ओके, एंड मेरी वॉलस्टोनक्राफ्ट वॉज द फर्स्ट वन टू राइट फेमिनिस्ट पैम्फलेट. Now, moving on, the dusra work is that John Stuart Mill ka Subjugation of Women. So, the work by John Stuart Mill, Subjugation of Women, talked about the condition of Victorian women. Okay, so these two authors, Mary Wollstonecraft and John Stuart Mill, are part of the first wave feminism. Or first wave jo tha, that was coined by Martha Lear. And Martha Lear has also coined the term second wave feminism. Now moving on, second wave kya hai? Second wave jo feminism hai, it deals with action and ideas of women's liberation movement around 1920s and 1960s. 1920s se lekin 1960s ke beech mein jo women's liberation ka jo movement tha unki azadi ke liye, usko hum second wave feminism ke andar lete hain. Isme azadi matlab unko kuch qaid karke nahi rakha gaya tha. It actually questioned the rights of voting, education, existence of women in a male dominated society. So this was the first time ever jab voting ke rights, education ke rights, women ka kya mahatv hai ek male dominated society mein, uski existence ka kya matlab hai, in sare questions ko raise kiya gaya tha second wave feminism ke time mein, which occurred during 1920s to 1960s. Isme suffrage movement bhi hua tha, advocated the need of women writers. Now Virginia Woolf is the part of second wave feminism. So Virginia Woolf ka jo feminist work hai, it is Room of One's Own, which came out in the year 1929. And Virginia Woolf ke Room of One's Own ki ek bahut hi famous line hai, that is, women must liberate herself from all the roles and should vote for women as women only. And another line is,
To be a writer anywhere in the world, a woman must have a handful of money and a room of one's own. वर्जिनिया वुल्फ के रूम ऑफ वंस ओन में उन्होंने एक एग्जांपल दिया था जूडिथ शेक्सपियर का, जो कि शेक्सपियर की बहन है. तो ये जो जूडिथ शेक्सपियर का उन्होंने एग्जांपल दिया था, जूडिथ शेक्सपियर को एक्चुअल में शेक्सपियर की बहन नहीं थी, इट वाज जस्ट एन इमेजिनिंग कैरेक्टर इन हर वर्क, कि अगर जूडिथ शेक्सपियर भी कोई एक इंसान होती तो क्या उसकी कंडीशन होती, क्या उसकी नीड्स होती अगर उसको राइटर बनना होता तो, इन कंपेरिजन टू शेक्सपियर जो कि एक आदमी है, एक मेल है. ना मूविंग ऑन, सेकेंड में फेमिनिज्म में दूसरा इम्पॉर्टेंट राइटर है एलेन शोअल्टर. एलेन शोअल्टर का सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह आपको ध्यान में रखनी है कि एलेन शोअल्टर हैज़ कॉइन्ड द टर्म जाइनो क्रिटिसिज्म. ओके, जाइनो क्रिटिसिज्म हैज़ बिन कॉइन्ड बाय एलेन शोअल्टर. इसके अकॉर्डिंग वीमेन मस्ट ब्रिंग द वीमेन इनसाइड वाइल राइटिंग. तो जब कोई औरत या औरतें किसी वर्क को लिखती हैं, कोई लिटरेचर का वर्क क्रिएट करती हैं, तो दे शुड ब्रिंग आउट द सिचुएशंस, कंडीशंस एंड एक्चुअल रियलिटी ऑफ द वुमेन ऑफ दैट पर्टिकुलर सोसाइटी. उनका ये मतलब था थ्रू जाइनो क्रिटिसिज्म. सो बेसिकली अगर देखा जाए तो एज अ वुमेन यू शुड राइट अबाउट वुमेन, एंड एज अ वुमेन दिस वॉज द आइडिया ऑफ एलेन शोअल्टर हु कॉइन्ड द टर्म जाइनो क्रिटिसिज्म. द थर्ड writer in second wave feminism is Simone de Beauvoir. She is a French woman. She has written Second Sex in 1949. इसमें एक famous line है इनकी Second Sex में by Simone de Beauvoir का, a woman is not born but becomes. A woman is not born but becomes. Fourth है Kate Millett. Kate Millett has written this extremely popular work from net perspective, Sexual Politics, 1970. ओके, केट मिलेट का जो सेक्शुअल पॉलिटिक्स था इसमें उन्होंने तीन लोगों को टारगेट किया था, एंड दे आर नॉर्मन मिलर, डी एच लॉरेंस एंड हेनरी मिलर. एंड केट मिलेट का जो सेक्शुअल पॉलिटिक्स है, इट वॉज डायरेक्ट रिप्लाई टू नॉर्मन मिलर्स प्रिजनर ऑफ सेक्स. तो आपको यहाँ पर दो टेक्स्ट के बारे में पता चला, केट मिलेट का सेक्शुअल पॉलिटिक्स एंड इट वॉज अ रिप्लाई टू नॉर्मन मिलर्स प्रिजनर ऑफ सेक्स. ओके, एंड सेक्शुअल पॉलिटिक्स was a work which targeted three male authors, Norman Miller, D.H. Lawrence and Henry Miller. तो किसने लिखा था सेक्शुअल पॉलिटिक्स? केट मिलेट ने, केट MILLET मिलेट. ओके, मूविंग ऑन. अभी ये था सेकेंड वेव फेमिनिज्म, नाउ वी हैव मूव्ड ऑन टू थर्ड वेव फेमिनिज्म. थर्ड वेव फेमिनिज्म में जब हम आते हैं तो वी टॉक्ड अबाउट रिबेका वॉकर. रिबेका वॉकर वॉज द वुमन who coined the term third wave feminism to focus on queer theory and non-white women. She wrote a pamphlet on the anti-Hall case and declared, तो रिबेका वॉकर ने ये डिक्लेयर किया था, एंड शी वॉज द फर्स्ट वन टू टॉक अबाउट क्यूअर थ्योरी, जो कि LGBTQ से रिलेटेड है. ओके, सो शी डिक्लेयर्ड दैट आई एम नॉट द पोस्ट फेमिनिज्म फेमिनिज्म, आई एम द थर्ड वेव. So Rebecca Walker was the one who coined the term third wave feminism. She was the first one to write a pamphlet on queer theory. And Rebecca Walker was the one who declared, I am not the post-feminism feminism, I am the third wave. Okay, so third wave feminism ab kya hai? Jaise ki aapne dekha, first wave feminism mein mostly wo baat ki ja rahi hai women liberation ki, women suffrage ki, women ki voting rights ki, okay, women ki existence ki. Second wave feminism mein aapko nazar aata hai ki राइटिंग की तरफ, उनका एक्सप्रेशन ऑफ थॉट की तरफ भी थोड़ा सा इंक्लिनेशन है, कि अगर देखें तो लिटरेचर में किस तरीके से रिप्रेजेंट हो रही हैं, उनको किस तरह रिप्रेजेंट किया जा रहा है, एंड हाउ वुमेन शुड देमसेल्फ रिप्रेजेंट देयर ओन कंडीशंस एंड सिचुएशंस थ्रू लिटरेचर, उस चीज़ की बात हो रही है. तो बेसिकली इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ को लेकर सेकेंड वेव फेमिनिज्म में मेन उनका मुद्दा रहा. नाउ थर्ड वेव फेमिनिज्म में जब आते हैं तो थर्ड वेव फेमिनिज्म में इस क्वेश्चनिंग सेक्सुअलिटी एंड सेलिब्रेटेड इट. तो फेमिनिस्ट सेक्सुअलिटी जो है उसको सेलिब्रेट भी करता है, उसके बारे में बात भी करता है, एंड उसको कहीं ना कहीं लिबरेट करने की कोशिश कर रहा है. तो लिबरेशन इन द सोसाइटी, पॉलिटिकल एंड सोशल सिनारियो में फर्स्ट फेमिनिज्म, सेकेंड फेमिनिज्म इंटेलेक्चुअल सिनारियो में, थर्ड फेमिनिज्म टॉक्स अबाउट द सेक्सुअलिटी. ओके, नाउ
थर्ड वेव फेमिनिज्म दूसरे जो रिलेटेड ऑथर एंड दैट्स शुला मिथ फायरस्टोन, मैं स्पेल कर देता हूँ SHULAMITH, शुला मिथ फायरस्टोन, दिस इज अ नेम. शुला मिथ फायरस्टोन ने लिखा है वर्क डायलेक्टिक ऑफ सेक्स. तो डायलेक्टिक ऑफ सेक्स केम आउट इन द ईयर 1972. सो आप आई होप कि आप फॉलो कर रहे हो. थर्ड वेव फेमिनिज्म केम आउट ड्यूरिंग द 1970s. ओके, तो शुला मिथ फायरस्टोन का जो वर्क था इट वॉज डायलेक्टिक ऑफ सेक्स. इसमें वो क्या बात करते हैं, इसमें शुला मिथ फायरस्टोन एडवाइसेज वुमेन नॉट टू मैरी फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड शुला मिथ फायरस्टोन ऑल्सो एडवोकेट्स ट्रांसफर ऑफ प्रेगनेंसी फ्रॉम फीमेल टू मेल, जो कि मेडिकली शायद आज के टाइम में भी पॉसिबल नहीं हुआ है, बट शी एडवोकेटेड कि अगर ऐसा हो सकता तो कर देना चाहिए प्रेगनेंसी को फीमेल से मेल में ट्रांसफर. एंड शी एडवाइसेज वुमेन नॉट टू मैरी, हु? शुला मिथ फायरस्टोन. ओके, अब थर्ड वेव फेमिनिज्म से रिलेटेड एक और बड़ी चीज़ है, इसको आपको याद रखना है कि जो फ्रेंच फॉर्मलिज्म था, फ्रेंच फॉर्मलिस्ट एक मूवमेंट था, उसमें एक महिला थी हेलेन सिक्सू. हेलेन सिक्सू ने बहुत ही ज़्यादा फेमस वर्क लिखा है फ्रॉम फेमिनिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू, इट इज़ कॉल्ड लाफ ऑफ मेड्यूसा, एंड शी हैज़ ऑल्सो रिटन सॉरी शी हैज़ ओनली रिटन लाफ ऑफ मेड्यूसा. एंड हेलेन सिक्सू का लाफ ऑफ मेड्यूसा जो है क्वेश्चन द अथॉरिटी ऑफ वुमेन एज वुमेन इन वेरियस केसेस हैज प्रोटेस्टेड एंड गॉन अगेंस्ट वुमेन. फॉर एग्जाम्पल लाफ ऑफ मेड्यूसा एंड जो एक प्ले है वुमेन वेवर वुमेन का, बेसिकली हेलेन सिक्सू किस चीज़ को क्वेश्चन करती है कि किस तरीके से लिटरेचर में, किस तरीके से स्टोरीज वगैरह में औरतों का कैरेक्टर ही औरतों का दुश्मन, जैसे कि हम कॉमनली ये सुनने को मिलता है औरत की सबसे बड़ी दुश्मन औरत होती है, काफ़ी ज़्यादा ऑफेंसिव और सेक्सिस्ट कमेंट है ये. तो इसी के खिलाफ, इस कमेंट, इस आइडियोलॉजी के अगेंस्ट में जाके हेलेन सिक्सू का आइडिया था, एंड उन्होंने एग्जाम्पल दिया था इसका इन हर ओन वर्क लाफ ऑफ मेड्यूसा, एंड उन्होंने एक प्ले का एग्जाम्पल दिया था डेट वॉज वुमेन वेयर वुमेन. ये आप गूगल पे जाके चेक कर सकते हैं वुमेन बिवेयर वुमेन किसका वर्क था. नाउ जब हम फेमिनिज्म की बात करते हैं तो वी डू कम टू आर मॉडर्न टाइम्स, एंड मॉडर्न टाइम्स हम देखते हैं स्लट वॉक. स्लट वॉक क्या है? स्लट वॉक इज़ अ ट्रांसनेशनल मूवमेंट व्हिच बिगैन ऑन 3 अप्रैल 2011. और इसकी शुरुआत कैसे हुई? इसकी शुरुआत हुई थी कनाडा में, क्योंकि कनाडा में एक कॉप ने ये सजेस्ट किया था कि औरतों के रेप होने की वजह ये है कि उनके कपड़े इस तरीके के होते हैं कि वो लड़कों को ऐसा करने के लिए अट्रैक्ट करते हैं, ऐसे करने के लिए उनको बढ़ावा देते हैं. सो बेसिकली अगर आप इंडियन पॉलिटिशियंस के आइडियाज़ या फिर अपने आस पड़ोस के अंकल आंटियों की अगर बातें सुनेंगे तो कुछ ऐसा ही कमेंट कैनेडियन पुलिस ऑफिसर ने दिया था, और उसी के खिलाफ स्लट वॉक तब से 3 अप्रैल 2011 से स्टार्ट किया गया. और ये मूवमेंट ज़्यादातर वेस्टर्न कंट्रीज़ में आपको देखने को मिलता है. ओके, तो इसमें औरतें रिवीलिंग कपड़े पहन के रास्ते पे निकल आते हैं, एंड दे प्रोटेस्ट अगेंस्ट दिस काइंड ऑफ आइडियोलॉजी. तो दिस इज स्लट वॉक. नाउ अब तक हमने थर्ड वेव फेमिनिज्म कर लिया, एंड वी हैव ऑल्सो डन स्लट वॉक. आपको बेसिक आइडिया हो गया होगा, एंड इसमें स्लट वॉक में आपको ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं, जस्ट नीड टू नो कि कब स्टार्ट हुआ था. तो 3 अप्रैल 2011 कहाँ से? कनाडा से. ओके, नाउ अब हम आते हैं फोर्थ वेव फेमिनिज्म पे. फोर्थ वेव फेमिनिज्म जो है वो बहुत ज़्यादा रिसेंट आइडिया है. सो